चाल आप लोग आ जाए। बारिश में क्या कर रही हैं? बारिश हो रही है और आप यहाँ पे क्या कर रही हैं? इतनी ठंड भी है। नहीं, बारिश अब रुक गई है तो हम वेट कर रहे हैं धूप करने का। अभी हम मेरे दोस्त के साथ मस्ती कर रही थी। यैया और मामा दुल्ला सारा, अलीशा ये बैठी हुई है, नेल्स खा रही थी अभी। और इसने अभी ये वाला घर जो है ना, जहाँ पर आप गई है ना दादी, वो उस वाले